यह तुम नीचे क्यों बैठे हो यही तो मेरी जगा है देव मा कैसी है मा मर गई क्या मा गजब तुमने मुझे छोड़ा मै तुझी गया मा मर गई मा गुजर गई गुजर गई अपने साथ अपने खौब ले गई लेकिन मैं सिंदा रहा हर पल हर लमा तुम्हें याद करके सिंदा रहा जानती हो अंजिली जब तुम मुझे छोड़कर चली गई थी मेरी जेव में पचास पैसे नहीं थे एक नाज मेरे पास पांथ सो करोड रुपिया है पांथ सो करोड जानती हो पचास से पांथ सो करोड का सफर मैंने कैसे तैगिया होगा तुम सोच भी नहीं सकती मैं रोच चलता था कलते चलते ठक जाता था किरता था उठता था सकंपरते थे लाहू निकलता था फिर गिरता था लेकिन तुम्हारी आवाज सूरज के किनों की तरम मेरे दिल और दिमाग से चीर के निकलती थी जो और कहती थी, एक कदम और देव, एक कदम और, फिर कदम से कदम मिलाकर, एन्हें ये पचास से पाँच सो करोड का सफर धाय किया, लेकिन एक बात का हूँ अंचली, इन सब कोई मोल नहीं, ये सब अक्वास है, क्योंकि अगर तुम नहीं, तो खुछ नहीं, लेकिन मैं तुम्हारी नहीं हो सकती, देव, मैं किसी और की हो चुकी हूँ, अंचली मत भूलो, तुम्हारी शादी जबरतस से की गई थी, एक इंसान से नहीं, बलकि उसके धन दौलत से, उसके शान अशौकत से, उसके रुद्पेस से, अच वही धन दौलत, वही शान अशौकत रुद्पा मेरा है, तो तुम, तुम मेरी हुई ना? देव, मैं नहीं जानती मेरा रिष्टा, किस से कराया गया था, मैं बस इतना जानती हूँ के, जिस आत्मी से मेरी शादी हो गई है, उन्हीं मैं पूछती हूँ, वही मेरे पती है, वही मेरे जीवन साथी, मेरी हर सास में, हर धड़कन पर राम बसे हुए है, तुम कहीं नहीं हो, कहीं नहीं, भूल जाओ देव, भूल जाओ मुझे, भूल जाओ सब कुछ, भूल जाओ अंजली, मैं तुम्हें भूल जाओ ये हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूँगा, इस जनम में तुम मेरी होगी, तो ये तुम भी सुन लो देव, इस जनम तो क्या, मैं अगले साथ जनमों तक उनकी हो चुकी, सिर्फ उनकी,